कॉल ड्रॉप की समस्या अब अतीत की बात बन चुकी है। मोबाइल यूजर्स की कनेक्टिविटी को और बेहतर करने के लिए टेलीकॉम डिपार्टमेंट ने एक नई सुविधा शुरू की है, जिसके जरिए यूजर्स किसी भी उपलब्ध नेटवर्क से कनेक्ट करके कॉल कर पाएंगे। ऐसा इंट्रा सर्किल रोमिंग सेवा के जरिए संभव होगा। इंट्रा सर्किल रोमिंग का सबसे ज्यादा फायदा ग्रामीण और दूर दराज के क्षेत्रों में होगा, जहां लोगों को कनेक्टिविटी से परेशानी होती है। इस सर्विस से मोबाइल यूजर्स के लिए कॉल ड्रॉप कम होंगे और डेटा स्पीड बेहतर होगी, यहाँ तक कि ऐसी जगहों पर भी जहां उनके प्रदाता की कवरेज सीमित है। इसके अलावा इस सर्विस से कई टेलीकॉम टावरों की जरूरत भी कम होगी। इसके बेहतर उपयोग से आने वाले समय में टेलीकॉम कंपनियों के लिए संभावित रूप से लागत भी कम होगी। मान लीजिए आपके फोन में BSNL की सिम लगी हुई है और आप ऐसे इलाके में फंस गए हैं जहां BSNL का टावर नहीं है। ऐसे में अगर वहां पर एयरटेल की सर्विस बढ़िया है तो आप उसका आसानी से लाभ उठा पाएंगे। ऐसा DBN समर्थित टावरों के जरिए संभव हो पाएगा। बता दें कि टेलीकॉम एक्ट 2023 के तहत स्थापित DBN भारत सरकार द्वारा कम सर्विस वाले क्षेत्रों में कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए बनाया गया एक फंड है। इंट्रा सर्किल रोमिंग सर्विस को DBN फंडेड टावर के जरिए एक्सेस किया जा सकेगा। DBN द्वारा फंडेड 4G मोबाइल साइटों पर इस सर्विस के जरिए कई कंपनियों के यूजर्स एक साथ 4G सेवाओं का लाभ उठा पाएंगे। सरकार के इस कदम से लगभग 27,000 टावरों द्वारा सेवा प्रदान किए जाने वाले 35,400 से अधिक ग्रामीण और दूर दराज के गांव को बिना किसी बाधा के 4G कनेक्टिविटी मिलेगी। सरकार का ये कदम डिजिटल डिवाइस को पाटेगा और वंचित क्षेत्रों को बिना किसी बाधा के कनेक्टिविटी मिलेगी। अभी तक DBN द्वारा फंडेड टावरों का लाभ सभी को नहीं मिलता था। ये केवल उस दूरसंचार ऑपरेटर के लिए उपलब्ध थे जिन्होंने उन्हें स्थापित किया था। कहने का मतलब यह है कि अन्य यूजर्स उन टावरों से कनेक्टिविटी का लाभ नहीं उठा सकते थे। हालांकि अब इंट्रा सर्किल रोमिंग सेवा लागू होने के बाद किसी भी नेटवर्क के उपभोक्ता इन टावरों से कनेक्ट हो सकेंगे। इस सुविधा से दूर संचार कंपनियों को हर क्षेत्र में अपने टावर लगाने की आवश्यकता नहीं होगी, साथ ही उन्हें परिचालन लागत बचाने में भी मदद मिलेगी। खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। देखते रहिए जनप्रवाद। नमस्कार।